में क्या एक गिलास में बैटरी रखने से वो पानी घूमता है। चले घर पे ट्राई करते हैं। यहाँ पर एक गिलास लिया, गिलास लेने के बाद गिलास में पानी भर चुका हूँ। पानी भरने के बाद जब मैंने एक बैटरी को पानी के पास लाया तो ये सच में हो रहा है, आप लोग देख सकते हो। इसी को जब हम घर पे ट्राई करते हैं नहीं होता है। क्यों नहीं होता है, इसके पीछे का साइंस भी आप लोगों को मैं दिखाऊंगा। चले दिखाते हैं। मैंने यहाँ पर एक गिलास लिया, गिलास लेने के बाद आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पर चम्मच से पानी को घुमा रहा हूँ। घुमाने आप लोग देख सकते हो मैं कैसे घुमा रहा हूँ घुमाने। अब मैं इस वीडियो को मैं बैटरी से दिखा के उसको रिवर्स करूँगा। आप लोग यहाँ पर देख उसका वीडियो एडिट कर जब मैं कर रहा था उसको मैं रिवर्स करके आप लोगों को दिखाता हूँ। ये असली में नहीं होता है। ऐसे रिलेटेड वीडियो के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।